Hello, my dear students. This is Swati Chawla. Welcome to my series for CBSE Class 12 Computer Science with Python. In this video, we are going to discuss about the network protocols, and these are the various protocols which we will discuss today in this video: HTTP, FTP, SMTP, TCP/IP, PPP, IMAP, POP3, VOIP, and Telnet. And at the end of this video, I will tell you to aapke questions aa sakte hain board exam mein, wo kis type ke aate hain. So let's start now. First of all, what are network protocols? Agar hum protocols ki baat kare, ya aap hamesha sunta ho, set of rules are known as protocols. Kya iska asli meaning pata, real meaning ki, what do you mean by the set of rules? Let's take a real life example, general example lete hain. Suppose two students are, two persons are communicating with each other. अब उसमें क्या हो रहा है, जब वो communicate कर रहे हैं, let's suppose दोनों ने साथ में communicate करना start कर दिया. ठीक है, जब उन्होंने देखा कि दोनों ने start एक साथ communicate किया है, तो वो दोनों एक साथ ही pause हो गए. फिर जब start किया, तो दोनों ने एक साथ start कर दिया, तो आपका इससे क्या communication proper नहीं हो पा रहा है. That means हमें कुछ set of rules define करने पड़ेंगे कि फर्स्ट दिस पर्सन विल स्पीक, आफ्टर दैट दिस पर्सन विल स्पीक. तो दिस इज द प्रोटोकॉल. इसी तरीके से हमारे प्रोटोकॉल्स नेटवर्किंग में भी होते हैं, तो दोज आर कॉल्ड एज योर नेटवर्क प्रोटोकॉल्स. नाउ रीड द डेफिनेशन. इन नेटवर्क देयर आर वैरायटी ऑफ कंप्यूटर्स कनेक्टेड टू ईच अदर एंड शेयर डेटा इन अ मैनी वेज. नेटवर्किंग में क्या होता है, मोर देन वन कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड विद ईच अदर सो दैट दे कैन शेयर द रिसोर्सेज, दे कैन शेयर द फाइल और एनीथिंग. ठीक है, तो उस टाइम पे वो शेयरिंग में क्या प्रोटोकॉल्स यूज करेंगे, दैट आर डिफाइंड बाय द नेटवर्क प्रोटोकॉल. कि आपकी जो डिवाइसेस है वो कब अपना डेटा सेंड करेंगे, कब रिसीव करेंगे, कैसे डेटा पैकेट सेंड करना है, कैसे रिसीव करना है, सो दैट आपका पैकेट्स के बीच में जो डेटा है उसमें कॉलिजन ना हो. अ प्रोटोकॉल मीन्स द रूल्स दैट आर एप्लीकेबल फॉर द नेटवर्क. इट डिफाइंस द स्टैंडर्ड फॉर्मेट फॉर डेटा पैकेट्स, डिटेक्टिंग एंड करेक्टिंग द एरर्स. कि आपके एरर्स को हमने कैसे करेक्ट करना है, उसको कैसे डिटेक्ट करना है. नाउ फर्स्ट प्रोटोकॉल इज HTTP. HTTP stands for Hyper Text Transfer Protocol. This is the protocol which is used for communication between the client and the server. Client means जो आपको web browser है, that acts as a client. तो इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है, दैट इज गवर्न्ड बाय द HTTP प्रोटोकॉल. इट इज अ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल फॉर द ट्रांसफर ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन द इंटरनेट एंड द वर्ल्ड वाइड वेब. सी, जब भी हम कुछ सर्च करते हैं इंटरनेट पर, तो बैकएंड पर क्या होता है, क्लाइंट मींस आवर सिस्टम सेंड्स अ रिक्वेस्ट टू द सर्वर एंड सर्वर सर्चेस द डेटा इन द डेटाबेस एंड देन सेंड द रिस्पॉन्स बैक टू द क्लाइंट. This whole process, that client-server communication, is done by the HTTP protocol. That's why it is also known as the request-response protocol. Because जो मेरा client है वो request करता है server को, और जो server है वो in return response करता है to the client. It is used to transfer all the files and other data from one computer to another computer on the world wide web. मेन जो इसका फंक्शन है, दैट इज टू कम्युनिकेट बिटवीन द क्लाइंट एंड द सर्वर. नेक्स्ट प्रोटोकॉल इज FTP. नेम से क्लियर है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल. दैट मीन्स व्हेनेवर वी वांट टू ट्रांसफर, अपलोड और डाउनलोड एनी फाइल टू द इंटरनेट, देन दिस प्रोटोकॉल इज यूज्ड. इवन द कमांड विच इज यूज्ड टू ट्रांसफर द फाइल्स इज FTP एंड देन द नेम ऑफ अ फाइल. अपलोड मीन्स टू अपलोड एनी फाइल फ्रॉम योर local computer to the server, and downloading means to download the file from the server to your local computer. It is the simplest and the most secure way to exchange the files over the internet. No doubt this is one of the most simplest and secure protocol over the internet to transfer the files. It allows transferring of files from one system to another, like uploading of file from local machine to server using FTP client and vice versa, means downloading the file also
from server to the remote computer. My next protocol is TCP/IP. TCP/IP stands for Transmission Control Protocol, Internet Protocol. Now, अब हमने इससे लास्ट वीडियो में पैकेट स्विचिंग पढ़ा था बेटा. पैकेट स्विचिंग में क्या होता है, हम अपने डेटा को डिवाइड कर देते हैं स्मॉल पार्ट्स में और वो आपके डिफरेंट डिफरेंट रूट फॉलो करके सोर्स से डेस्टिनेशन पर पहुंचते हैं. तो जो टीसीपी है मेरा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, वो ये चेक करता है कि जो मेरा मैसेज है वो करेक्ट ऑर्डर में डेस्टिनेशन तक पहुंचे. सपोज मैंने पैकेट्स ट्रांसफर किए 1, 3, 4, तो वो डिफरेंट ऑर्डर में जा रहे हैं. अब डेस्टिनेशन के पास वो डिफरेंट ऑर्डर में रिसीव नहीं होंगे, वो आपके करेक्ट ऑर्डर में रिसीव होंगे. तो द मेन टास्क ऑफ टीसीपी इज टू रीअसेंबल द पैकेट्स इनटू द करेक्ट ऑर्डर. और वो रीअसेंबल कैसे करता है, हर एक पैकेट में पैकेट आईडी सीरियल नंबर होता है, अकॉर्डिंग टू दैट इट कैन रीअसेंबल. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर वेरीफाइंग द करेक्ट डिलीवरी ऑफ डेटा फ्रॉम क्लाइंट टू सर्वर. जो आपके डेटा डिलीवर होगा दैट विल बी द इन द करेक्ट ऑर्डर. And it is a connection-oriented protocol. That means whenever we have to transfer the data, first the connection is established between the sender and the receiver. उसके बाद हम data को send करेंगे. At the receiving end, it also reassembles the packet from the original message. जैसा आपका original message था, वैसे ही उसको ये क्या कर देगा? Reassemble कर देगा. Next is IP. IP stands for Internet Protocol. अब हर एक सिस्टम का सेपरेट क्या होता है बेटा, एड्रेस. तो जो मेरा आईपी प्रोटोकॉल है वो ये चीज चेक करते हैं कि जो डेटा हम सेंड कर रहे हैं वो उसी डेस्टिनेशन कंप्यूटर पर जाए, किसी और डेस्टिनेशन सिस्टम पर ना जाए. दिस इज द मेन टास्क ऑफ आईपी प्रोटोकॉल. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोवाइडिंग एड्रेस ऑफ ईच कंप्यूटर एंड परफॉर्मिंग राउटिंग ईच पैकेट इज सेंड विद डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस. राउटिंग मीन्स किस पाथ के थ्रू हमने वो सेंड किया है, बट वो जाएगा आपका उसी डेस्टिनेशन पर. इट इज हैविंग द एड्रेस, मीन्स आईपी एड्रेस की टेबल होती है कि हर एक सिस्टम का ये आईपी एड्रेस है. विद द हेल्प ऑफ दैट टेबल इट डिलीवर्स द डेटा टू द करेक्ट डेस्टिनेशन. नेक्स्ट इज पीपीपी, दैट मीन्स पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल. इट इज अ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल ऑफ डेटा लिंक लेयर that is used to transmit multi-protocol data between two directly connected point-to-point computers. Means, अगर मेरे पास two computers point-to-point connected हैं, तो उसके बीच में अगर मुझे कुछ multi-port या data transmit करना है, so for that we have to use the point-to-point protocol. And this protocol is widely used in the broadband communication. जहाँ पर आपका load ज़्यादा होता है, speed ज़्यादा required होती है, हम वहाँ पर इसको use करते हैं. Next is SMTP. It stands for the Simple Mail Transfer Protocol. That means it is a program which is used for sending messages to other computer users based on the email address. जिसको भी मुझे ये mail send करना हो, based on their email address, we can send the messages with the help of this SMTP protocol. Next is my IMAP. It stands for Internet Message Access Protocol. It is a standard protocol for accessing email from local server. Local server आपका एक main server होता है जहाँ पर आपके सारे messages store होते हैं. तो हम उसमें से अपने mail के जो local server है वहाँ से हम उसको access कर सकते हैं. It is a client server protocol in which email is received and held for the user by internet. As this requires only a small data transfer, this works well over a slow connection such as modem. इसमें हमने सिर्फ क्या करना है, डेटा को ट्रांसफर करना है. तो अगर मेरा जो कनेक्शन स्लो है, जैसे आपका जो मॉडम है उसमें कनेक्शन स्लो होता है, स्पीड स्लो होती है, तो उसमें हम इसको प्रोटोकॉल को यूज कर सकते हैं. एंड लास्ट पॉइंट, ओनली इफ अ यूजर रिक्वेस्ट टू रीड अ स्पेसिफिक मैसेज देन इट विल बी डाउनलोडेड फ्रॉम द सर्वर. अगर किसी यूजर ने रिक्वेस्ट किया कि सपोज आई एम हैविंग 100 मैसेजेस and I have requested ki I want to read this specific message, so then only it will be downloaded from the server. Next is my POP3. It stands for Post Office Protocol. It is a client server protocol in which email is received and held for you by your internet server.
जो हमारा इंटरनेट सर्वर होगा वही हमारे ईमेल को क्या करेगा, रिसीव करेगा, मींस ऑन बिहाफ ऑफ अस दैट ईमेल सर्वर, दैट इंटरनेट सर्वर इज रिसीव्ड द मेल्स. पीरियोडिकली वी कैन चेक आवर मेल बॉक्स ऑन द सर्वर एंड डाउनलोड एनी ईमेल प्रोबेबली यूजिंग POP3, कि हम अपना मेल बॉक्स सर्वर पर चेक कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली अपने मेल्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं. एंड इवन इट अलाउज अस टू डाउनलोड द रिसीव्ड मैसेजेस ऑन लोकल मशीन. हम इसमें अपने सारे के सारे मैसेजेस जो है डाउनलोड कर सकते हैं. उससे क्या होगा, अगर हम कभी इंटरनेट से कनेक्ट नहीं भी हैं तो भी हम मैसेज को रीड आउट कर सकते हैं. और जब हम डाउनलोड करते हैं तो हमारे पास ऑप्शन आता है कि उसकी जो एक कॉपी है वो हमें सर्वर पर रखनी है या फिर नहीं रखनी. और इसकी जो मेन एडवांटेज है कि अगर हमने एक बार मैसेजेस डाउनलोड कर लिए तो अगर हमारा इंटरनेट कनेक्शन नहीं भी है तो स्टिल वी कैन रीड दोस मैसेजेस विदाउट एनी ईमेल और कम्युनिकेशन कॉस्ट, मींस ऑफलाइन हम उसको रीड आउट कर सकते हैं. नेक्स्ट प्रोटोकॉल इज VOIP. It stands for Voice Over Internet Protocol. It enables us to voice communication over the internet. जो भी हमारा जैसे टेलीफोन नेटवर्क है या कोई भी हम कॉलिंग करते हैं, जो हमारी वॉइस ट्रांसफर होती है थ्रू द इंटरनेट, दैट इज गवर्न्ड बाय द प्रोटोकॉल VOIP. और ये आपका वर्क करता है बेटा पैकेट स्विचिंग टेक्निक पर. रिमोट लॉगिन. रिमोट लॉगिन मीन्स सपोज आई एम सिटिंग हियर, ठीक है, और मुझे किसी दूसरे सिस्टम की स्क्रीन को एक्सेस करना है, उसके रिसोर्सेज को एक्सेस करना है, तो मुझे सिस्टम को लॉगिन करना पड़ेगा. दिस प्रोसेस इज नोन एज द रिमोट लॉगिन. इट इज अ नेटवर्क एप्लीकेशन दैट परमिट्स अ यूजर सिटिंग एट अ डिफरेंट लोकेशन टू वर्क ऑन अ स्पेसिफिक प्रोग्राम ऑन अनदर कंप्यूटर. मीन्स मैं इस एक सिस्टम से बैठकर दूसरे सिस्टम पर वर्क कर सकती हूँ. इसके लिए जस्ट मुझे क्या चाहिए, उस रिमोट कंप्यूटर की लॉगिन आईडी एंड द पासवर्ड. और इसके लिए एक कंडीशन है कि दोनों कंप्यूटर्स मेरे उस टाइम पर इंटरनेट से कनेक्ट होने चाहिए. द मेन सॉफ्टवेयर्स व्हिच आर यूज्ड फॉर रिमोट लॉगिन आर टेलनेट, एनीडेस्क एंड टीम व्यूअर. टीम व्यूअर आपका काफी मोस्ट पॉपुलर सॉफ्टवेयर है, इवन एनीडेस्क ऑल्सो, जिसमें आप किसी भी रिमोट सिस्टम को यूज कर सकते हो, उसको एक्सेस कर सकते हो. नाउ टेलनेट इज वन ऑफ द अर्लीस्ट रिमोट लॉगिन कंप्यूटर्स ऑन द इंटरनेट. इसमें क्या होता है कि जो भी आपका एडमिन होता है, जो भी यूजर है, वो रिमोटली कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है, उसके हम सारे के सारे रिसोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं. विद टेलनेट यू लॉग ऑन एज अ रेगुलर यूजर एंड विद व्हाटएवर प्रिविलेजेस यू मे हैव बीन ग्रांटेड टू स्पेसिफिक एप्लीकेशन एंड डेटा ऑन दैट कंप्यूटर. मीन्स आपको कुछ प्रिविलेजेस दी जाएंगी कि आप किस ड्राइव को, किस फाइल को एक्सेस कर सकते हो. That's all about this topic of network protocols. और जो exam में आपके इसके important questions बनते हैं, generally 1 mark में आता है. या तो इस type से आ जाता है, which protocol is used to transfer the files, which protocol is used for the communication between the client and server, that is HTTP, which protocol is used for the voice communication of internet, VOIP, which protocol is used to remote login from the computer, telnet. इस type के आपके 1 mark के questions आते हैं. ये आपकी एब्रीवेशंस आती हैं. एब्रीवेशंस आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम दिस चैप्टर. इन आवर नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर द एब्रीवेशंस आल्सो. इन दैट ओनली द एब्रीवेशंस, ओनली इम्पॉर्टेंट एब्रीवेशंस विल बी देयर. सो वॉच दैट वीडियो आल्सो. आई होप द कंसेप्ट, दीज प्रोटोकॉल्स आर क्लियर टू यू नाउ. इफ यू आर हैविंग एनी डाउट यू कैन राइट इट इन द कमेंट सेक्शन. इफ यू लाइक माई वीडियो डू प्रेस द लाइक बटन, शेयर योर व्यूज इन द कमेंट सेक्शन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. And press the bell icon to get the updates of my upcoming videos. Till then, keep watching, keep studying.